देखिए जनाब, ये हैं गाड़ी चुराने वाले चोर, लेकिन आज उनका पापड़ बनेगा और साथ में चटनी भी तैयार होगी। आओ देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की है। दोस्तों, यही वो ट्रैक है जिसकी रबड़ी बनेगा, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। मैं तुम्हारी सारी मुसीबतें दूर कर दूंगा, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। दोस्तों, इस ट्रैक का तो सही में रबड़ी बन गया।